खा ले मेरा भाई। भाई। तुझे पता है ना तू बहुत अच्छा है। हाँ भाई। ये ले खा ले। भाई। अरे भाई ये सब क्या देखना पड़ रहा है। भाई तू आ गया। मैं आ गया, बस तुझे तो कुत्ते से डर लगता था ना, तू वहाँ क्या कर रही थी? अरे भाई तुझे याद है ना रोज हम कुत्ते बिल्लों की तरह लड़ते थे। बट पहली बार तू इतने दिन दूर था ना तो तेरी कमी मुझे रोज खलती थी। तेरी याद में रोज मैं उनको बिस्किट खिलाती थी और अभी उन्हें खिलाने की जरूरत नहीं है, तू खा। जब भी